Now let's have a look on the paintings of our contestants who are shortlisted. तो अब यहाँ हमारे पास चार रूम्स हैं एज ग्रुप्स के हिसाब से और हर रूम में शॉर्टलिस्टेड कंटेस्टेंट्स की पेंटिंग्स हैं और इन सब में से ही हम कंटेस्टेंट्स को गिफ्ट्स और प्राइजेस देंगे और ऐसे ही हम किसी भी कंटेस्टेंट की पेंटिंग देख सकते हैं, साथ में उसका आइडिया भी पढ़ सकते हैं। और इस तरह हम दूसरे रूम में भी एंटर करके उस एज ग्रुप की पेंटिंग्स और साथ में उसका आइडिया भी देख सकते हैं और इन शॉर्टलिस्टेड लोगों में से ही कोई फर्स्ट, कोई सेकंड और कोई थर्ड प्राइज ले जाएगा। Hi everyone, today I'm going to tell you a brief history of Nirdosh School. Nirdosh School is exclusively for the special children. Nirdosh School came into being in 1980s. There was no special school in Ludhiana, and looking into the dire need to look after and take care of these special children, the ladies of Inner Wheel Club of Ludhiana came with this idea to make a school for special children.
This school has over last 40 years touched a great stature. This school has really taken care of these special children. There are 62 students in our school and 8 teaching staff. Under the very dedicated staff of Nirdosh, these children are being taken care of every small detailing in their life. Today, our school children are doing individual work in different capacities. Our school also had the opportunity to go for Special Olympics in Australia. And today, in these pandemic times, during these tough times, our school has again been selected to participate virtually into the Special Olympic Games held in Thailand. Hi everyone. As you all know, Nirdosh is a school for special children, children with physical and emotional disabilities, where special education teachers work with these children to impart basic literacy and life skills. But over the past year, COVID-19 has resulted in schools shutting down all across the world. Can you imagine how immensely tough these troubled times must have been for these sweet little children? We at Nirdosh realized this at the outset and made sure our teachers were ready for teaching on digital platforms. Over the past year, we made sure that our Nirdosh children were taught, engaged and happy with our academic program. We salute our dedicated staff members and parents of Nirdosh children who came together to make sure academics and some physical activities continued during these tough times. So let's all pray, wish and hope for positive times ahead. Hello everyone, I'm Kitty Bakshi, associated with Nirdosh School for the last 25-26 years. At Nirdosh School, our focus has always been to settle down these children, children with special needs. So a lot of stress is always laid upon the vocational training of these children, wherein we have been making candles, these goodie bags, gift bags, thalas, napkins, aprons, and also gift wraps. And now for the last couple of years, they've also been doing the grinding of organic spices, which includes haldi, zeera and dhania. So these basically are giving skills to the children so they can be eventually be able to self-sustain and to be able to have a place in society as an independent, respectful human beings rather than be dependent on others. So that is our focus, wherein the vocational training is concerned. We've also tried to kind of set up a few children by sourcing and funding a little kiosk for them, wherein they are selling tea and little snacks with the help of their families. And also certain children have been employed. चलिए आज हम आपको अपने खास जज से मिलवाते हैं। दोस्तों, आज जिन्होंने हमें अपने साथ से नवाजा है, वो एक बहुत ही प्रसिद्ध और गुणी शख्सियत है। वैसे तो वो किसी परिचय के मोहताज नहीं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ श्री स्वर्णजीत सवी जी की, जो बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं और एक फेमस पॉइंट, पेंटर, स्कल्पचरिस्ट, फोटोग्राफर और पब्लिशर है। 1958 में इनका जन्म हुआ था। सवी जी छोटी उम्र से ही कला की तरफ खास रुचि रखते थे। समय समय पर इनकी पेंटिंग्स के एग्जीबिशंस सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी लगती रही हैं। पटियाला, दिल्ली, यूएसए, यूके, कनाडा, उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, फिलीपींस की आर्ट गैलरीज में उनकी पेंटिंग्स परमानेंटली इंस्टॉल्ड है।
इनकी करीबन एक दर्जन से ज्यादा पोएट्री बुक्स पब्लिश हो चुकी है। इनकी कला को सिर्फ सराहा ही नहीं गया बल्कि इनको समय समय पर गुरमुख सिंह मुसाफिर अवार्ड, मोहन सिंह माहिर अवार्ड, संत राम उदासी पुरस्कार, सफदार हशमी अवार्ड, साहित्य अकेडमी लुधियाना अवार्ड, बेस्ट पोएट अवार्ड से ऑनर भी किया गया है। नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा इकलौता स्टेनलेस स्टील से बना स्कल्पचर जो पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना के फ्लैग चौक में इंस्टॉल्ड है, विच इज एन एम्बलम टू मार्क द एवोल्यूशन ऑफ टूल्स एंड लैंग्वेज, यह भी इनकी ही कला है। इतना ही नहीं, इन्होंने करीबन 125 से ज्यादा टीवी शोज और रेडियो शोज भी किए हैं। Yes, sir. We thank you from the bottom of our heart to honor us with your judgment for Limasi.com Freedom Painting Contest. जब तक हमारे जज आपकी पेंटिंग्स को देखते परखते हैं, चलिए आपका थोड़ा सा एंटरटेनमेंट ही करते हैं। Limasi.com is able to bring the contest to you with the support of our sponsors. We are thankful to our sponsors, Devdarshan Incense Sticks, Sherman Jain Sweets, Solo Stationery and Gifts and Awards. Solo. Sometimes it's just for the memories you want to treasure. Solo. To leave bold impressions on young minds and sometimes to understand the value of time. Solo. To display the power of knowledge. Solo. Sometimes to imagine a new tomorrow. Solo International Office Accessories. Stay organized, stay ahead. I just wanted to take out a minute and tell you how Limasi is a great initiative, and I wish all the very best to its team. Hi, this is Jagrit Jain. I am from Devdarshan. We are manufacturing since 1954. I would like to bring to you my incense store, which has wide variety of dhoops and agarbattis. चारों दिशाओं को महकाओ, देव
Limazi.com is an upcoming e-commerce marketplace. All the best, Team Limazi. मैं विपिन जैन, एमडी शर्मन जैन स्वीट्स, अपनी ओर से व हमारे शर्मन जैन स्वीट्स ग्रुप की ओर से लिमाजी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। जिस तरह से मैडम श्रुति और उनकी टीम इतना अच्छा काम कर रही हैं भी एक मिसाल है। लोग बहुत खुश हैं, हमारे प्रोडक्ट भी अब लिमाजे के इसमें ऑनलाइन उसमें आ रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि अब सब लोग लाइक करेंगे। थैंक यू, धन्यवाद। Limazi.com is a very good website. It's an online selling portal. We are proud to associate with them. Support staff and sales staff is quite efficient. We wish them good luck. Our brand is Gift and Awards, G&A.com. We wish Team Limazi good luck. Our brand is Gift and Awards.com. Thank you. एक सांस सबके हिस्से से हर पल घट जाती है, कोई जी लेता है जिंदगी, किसी की कट जाती है। नमस्कार दोस्तों, इंसान की जिंदगी में कई ऐसे पल आते हैं जहां बस एक कमजोर पल ही काफी होता है जिंदगी को बर्बाद करने के लिए। ये साइलेंट प्ले लिमासी की टीम ने एक सोच के साथ तैयार किया है, उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
दोस्तों, जिंदगी में अक्सर हम उनकी कद्र नहीं करते जो निस्वार्थ हमारा साथ देते हैं। वो माँ बाप, वो भाई बहन, वो परिवार, वो दोस्त हमें अक्सर हौसला देते हैं और हमारी जिंदगी को एक और मौका देने की प्रेरणा भी, ताकि हम ये कह सकें, अभी मुसाफिर हूँ मंजिलों का, खबर कामयाबी की भी सुनाऊंगा। अभी मुसाफिर हूँ मंजिलों का, खबर कामयाबी की भी सुनाऊंगा। थोड़ा सब्र कर ए वक्त, तुझे बदल के भी दिखाऊंगा। कि आज मैं स्वरंजीत सवी जी सर के साथ बैठा हूँ। तो सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत थैंक यू आपका प्रेशियस टाइम देने के लिए हमें। मैं जानना चाहूँगा कि आपको नमाजी का फ्रीडम कैसा लगा आपको? सबसे पहले तो अच्छी एफर्ट किया आपने बच्चों को इन्वॉल्व करना बियॉन्ड इस समय में, जब जिसको हम कोरोना टाइम कह रहे हैं कि लोग अपने अपने घरों में कैद होकर बैठ गए और उनको घरों से निकालने की जो आदत है अपने आप ही बढ़ी है। और मैंने पेंटिंग्स देखी है कि बच्चे अपना काम करते हुए अपने साथ पेंटिंग शुरू से लेकर कंप्लीट होने तक के पेंटिंग स्टेप्स अपने उनकी इन्वॉल्वमेंट भी जो शो है, तो आप एक तरह से उनको शहर से निकाल रहे हैं। इस एज ग्रुप के बच्चे इंस्पायर होने के लिए कुछ उनके मन में हुआ, कुछ उनके पेरेंट्स ने बताया हुआ, कुछ उनको पेंटिंग्स नजर आई होंगी तो उनको देख के उन्होंने बनाया हुआ, लेकिन वो किसी की चीज उठा के नहीं आपको दिखा, वो उस चीज को खुद बना रहे हैं और बनाते वक्त वो अपना भी कुछ ऐड कर रहे हैं। इट्स नॉट द सेम थिंग जो उन्होंने देखा, तो उसमें वो अपने तरीके से बना रहे हैं उसको। तो इट्स नॉट, इसके लिए कोई इट्स नॉट नेगेटिव, ये होना बहुत अच्छी बात है। बच्चे इंस्पायर हो रहे हैं और इस टाइम में जब स्कूल के बच्चे तो इतने आइसोलेट हो गए कि वो स्कूल और अपने दोस्तों फ्रेंड्स को तरस गए, तो आप लोगों ने उनको एक ड्रीम दिया तो वो काम कर रहे हैं।
चाव से काम करते हैं। बहुत अच्छा लगा। बिल्कुल, आई गेस काफी अच्छा आमिर सर ने आंसर किया। मुझे लगता है कि हमारे जो लोग हैं जिनको कुछ आई गेस वो भी इससे कन्विंस हो जाएंगे जो सर ने हमको समझाया है। थैंक यू सो मच आई गेस ये भी आपके वर्ड्स ही काफी इंपॉर्टेंट है जिन्हें जरूर अदरवाइज भी आई थिंक के जो आर्ट है बड़ी बात है कि आप आर्ट के नाम पे ये सारा कुछ कर रहे हो बच्चों के बच्चे आर्ट निकाल रहे हैं और मेरे हिसाब से तो आर्ट इतनी पावरफुल चीज है कि हमारे अंदर से जो है क्लैरिटी हुई बॉडी की हमारे मन की हमारे सोसाइटी का कंट्रोल की तो सारा दिन हम परेशान रहते हैं ये नहीं हुआ वो टेंशन में तो जब कोई आदमी बच्चे से लेकर बड़े तक अपने मन के एक्सप्रेशन से वो आर्ट चाहे वो डांस करता है चाहे वो गा रहा है वो पेंटिंग कर रहा है अगर वो अपने मन के जो गिवन इंस्टिंक्ट है नेचर की उसके अंदर उसके साथ जुड़ जाता है तो उन मोमेंट्स में उसके अंदर की जो सारी पोलैरिटीज क्लीन हो जाती है साफ हो जाती है तो वो एक ब्लेसिंग है नेचर की अगर आर्ट के साथ आप जुड़ते हो तो इस हिसाब से भी आपने उन सब बच्चों को एक चांस दिया है। इस समय में अपने आप को उससे निकालने के लिए आर्ट के साथ जुड़ेगा तो वो रिलैक्स फील करेगा। मुझे तो एक इंसिडेंट जा रहा है मेरी ग्रैंडडॉटर है शी जस्ट थ्री एंड ए हाफ तो जब ये स्कूल बंद हो गए तो मेरे पास आई है बोली के नाम स्कूल नहीं जा रहा कि वो कितनी अकेली है उसके साथ तो नहीं पता कि बंद है कि वो बंद है लेकिन मैं लेके गया गाड़ियाँ बैठाया उसे स्कूल के पास ले गया तो बोली नानू आप झूठ बोल रहे थे स्कूल तो खुला है स्कूल का गेट खुला तो मैंने सर चलो अंदर चल गए अंदर गए तो जो पीएम था उसको पूछा वो बोलता कि नहीं स्कूल बंद है मैंने कहा नहीं इसको देखने दो कि बंद है तो वो उसको लेके मेन गेट पे गया मेन गेट के ऊपर लॉक लगा था तो आसपास भी कोई बच्चा नहीं खेल रहा था तो मैंने उसको आसपास घुमा के दिखाया कि देखो कोई बच्चा नहीं आया तो तब उसको लगा कि यस ये अकेली मैं ही नहीं घर में बैठी सारे लोग बाकी बच्चे भी घर में बैठे हैं तो इस स्टेट ऑफ माइंड से निकलने के लिए जो आपने एफर्ट्स किए हैं ये जो और करते रहिएगा ये बहुत अच्छी बात है। सर आर्ट को आर्ट आप तो आर्टिस्ट हैं आप पोइट भी हैं आप फोटोग्राफर भी हैं आपके पास इतनी सारी जिसको हम कहते हैं मल्टी टैलेंटेड हैं आप तो आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि उनको इस समय में अपने इन दिनों में देखता हूँ फेसबुक पे बहुत से ट्रेंड्स हैं लोगों के इससे निकलने के लिए जो आप बात कह रहे हो लोग ऑलरेडी कर भी रहे हैं कुछ लड़के लड़कियाँ वो डांस कर रहे हैं कुछ जोक्स सुना रहे हैं तो कई लोग मतलब ऐसी वीडियोस बना रहे हैं जिसपे वो हंसी नहीं आ रही लेकिन वो हंसने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका मतलब कि जो आइसोलेशन से आदमी निकलने की कोशिश कर रहा है अपने अपने तरीके से लेकिन जो मैं समझता हूँ अगर जो आर्ट्स हैं सारे अगर उनमें से भी कोई भी आपके पास आर्ट है तो आप उसके साथ जुड़ जाओ उसके साथ आपका एक टोटलनेस के साथ इंटूनमेंट जो होती है अगर वो हो जाती है तो ये सारा कुछ नदारद हो जाता है आप एक कंटेंटमेंट की फीलिंग में जाते हैं आप अपने आप को रिवाइव करते हैं सारा तो यही एक सबसे बड़ा फार्मूला मुझे तो लगता है कि अपने अंदर के आर्टिस्ट को
उसमें जो भी है, वो डांस करना है तो आप डांस करो, वो गाना चाहते हो आप गाओ, आपको पेंटिंग है तो पेंटिंग करो, आपको लिखना आता है लिखो, आपको कोई थिएटर की एक्टिंग करनी है तो वो करो, जो आपके मन में आर्ट जैसा भी है उसको एक्सप्रेस करो, तो आप अकेले फील नहीं करो। लेडीज जेंटलमैन एंड चिल्ड्रन, नाउ द मोस्ट अवेटेड मोमेंट ऑफ द डे, द रिजल्ट्स। सो हियर वी गो।